إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين حضرات ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورة البقرہ کی دو آیتیں آپ کے روبرو تلاوت کی ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان دو آیتوں میں بیک وقت صبر اور شکر کی عبادت کا حکم دیا ہے چنانچہ فرمایا کہ فذکرونی اذکرکم اے میرے بندوں مجھے یاد رکھو گے تو میں بھی تمہیں یاد رکھوں گا واشکرونی ولا تکفرون اور میری شکر گزاری کرو ناشکری نہ کرو یا ایوہ الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ایمان والو صبر اور نماز کے ذریعے مدد حاصل کرو ان اللہ مع الصابرین یقیناً اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے حضرات دیکھیے صبر اور شکر زندگی کی یہ دو عظیم عبادتیں ہیں ایک مومن کی زندگی ایک مسلمان کی زندگی ان دو عبادتوں میں سے کسی ایک عبادت سے ضرور گزرتی ہوگی اور بہت سارے ایسے ہوں گے کہ جن کی زندگیاں بیک وقت ان دونوں امتحانات سے گزر رہی ہوگی صبر کے امتحان سے بھی اور شکر کے امتحان سے بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح مسلم کی ایک عظیم حدیث میں جسے حضرت صہیب بن سنان رضی اللہ عنہ نے روایت کیا آپ نے اس حدیث میں فرمایا عجبا لامر المؤمن ان امره كله له خير وليس ذلك لاحد الا للمؤمن ان اصابته سراء شكر فكان خيرا له وان اصابته ضراء صبر فكان خيرا له آپ فرماتے ہیں کہ مومن کا معاملہ بڑا ہی عجیب و غریب ہے ان امره كله له خير مومن کے ساتھ اس کی زندگی میں اس کے شب و روز میں اس کے لیل و نہار میں جو بھی ہوتا ہے جو بھی حالات اس پہ گزرتے ہیں انجام کے اعتبار سے اس کے حق میں بہتر ہی ہوتا ہے کیونکہ وہ جن حالات سے بھی گزرے وہ ہر قسم کے حالات کو اپنے حق میں اپنے رب کا فیصلہ تسلیم کرتا ہے اپنے رب کی مرضی تسلیم کرتا ہے تقدیر کا فیصلہ تسلیم کرتے ہوئے اس کے آگے اثر تسلیم خم کر دیتا ہے راضی برضا رہتا ہے تو نتیجے میں حادثات دنیا زندگی کی الجھنے زندگی کی پریشانیاں مصروفیات لیل و نہار شب و روز کی مشغولیات اسے پریشان نہیں کر سکتی اس لیے کہ زندگی میں جو بھی ہو رہا ہے وہ یہ ایمان رکھتا ہے کہ یہ میرے رب کا فیصلہ ہے میرے بارے میں یہ میرے رب کی لکھی ہوئی تقدیر ہے میرے بارے میں یہ میرے رب کا چاہا ہوا معیار زندگی ہے میرے لیے یہ میرے رب کی مشیت ہے یہ میرے رب کی حکمت ہے میرے رب نے میرے ساتھ یہی چاہا ہے یہ سوچ کر بندہ مومن زندگی میں آنے والے نشیب و فراز اتار چڑھاؤ جو بھی جس قسم کے حالات سے بھی گزرتا ہے حالات
से वो राजी रहता है। हर रंग में राजी बरजा हो तो मजा देख, हर रंग में राजी बरजा हो तो मजा देख, दुनिया ही में बैठे हुए जन्नत की फजा देख। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वली सदालिक लियाहदिन इल्ला लिल मुमिन, कहा कि ये शान कि जिंदगी में हमेशा राजी रहना, जिन हालात से भी इंसान गुजर रहा है उस पर खुश रहना, किनात करना, ये सिर्फ मोमिन की शान है, ये काफिर के बस की बात नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर आगे उसकी तफसीर करते हुए फरमाया, कहा कि नसाबत हु सर्रा शकर फका न खैर अल्लाह, मोमिन के साथ जिंदगी में जो भी होता है, जो भी गुजरता है, अंजाम के एतबार से उसके हक में कैसे बेहतर होता है। कहा इन असाबत हु सर्रा शकर, जिंदगी में अगर उसे आसानियां मिलती हैं, खुशियां मिलती हैं, तरक्की मिलती है, इज्जत मिलती है, सेहत मिलती है, तंदुरुस्ती मिलती है, नेकनामी मिलती है, बिजनेस तरक्की कर रहा है, अल्लाह ने शोहरत दे रखी है, खुशियां हैं, मसर्रतें हैं, शादमानियां हैं, सारे हालात मुवाफिक हैं, शकर, तो वो अल्लाह की शुक्रगुजारी करता है और शुक्र की इबादत बजा लाता है। फकाना खैर अल्लाह, और ये शुक्रगुजारी उसके हक में अल्लाह के पास बेहतर होती है। वही नसाबत दर्रा, और अगर जिंदगी में उसे मशक्क़तें लाहिक होती हैं, तकलीफें लाहिक होती हैं, बीमारियां लाहिक होती हैं, परेशानियां लाहिक होती हैं, नुकसान से दो चार होता है, रंज मिलते हैं, गम मिलते हैं, दुख मिलते हैं, मसाइब व आलाम का सामना करता है, ना मुसाइद माहौल ना मुवाफिक हालात का मुकाबला करता है, सब्र, इन हालात में वो सब्र करता है, फकाना खैर अल्लाह, और ये सब्र उसके हक में उसके रब के पास बेहतर होता है। हजरात देखिए, ये बात, ये दो चीजें हैं, ये दो इबादतें हैं, एक इबादत शुक्र है, एक इबादत सब्र है। हम में से हर शख्स की जिंदगी इन दो इम्तिहानात में से किसी न किसी एक इम्तिहान से जरूर गुजर रही है। या तो हम इम्तिहान शुक्र से गुजारे जा रहे हैं, या तो हम इम्तिहान सब्र से गुजारे जा रहे हैं। जिनकी जिंदगी में तरक्कियां हैं, खुशियां हैं, मसर्रतें हैं, शादमानियां हैं, रब वो लोग इम्तिहान शुक्र से गुजारे जा रहे हैं। जिनकी जिंदगी में परेशानियां हैं, दुख हैं, रंज हैं, गम हैं, वो इम्तिहान सब्र से गुजारे जा रहे हैं। अब ये रब की मर्जी है, अल्लाह की चाहत है, अल्लाह की मशीयत है कि वो किसका इंतखाब इम्तिहान सब्र के लिए करे और किसका इंतखाब इम्तिहान शुक्र के लिए करे, इसमें मेरी और आपकी मर्जी का कोई अमल दखल नहीं। ये हमारे रब का फैसला है हमारे हक में। तकदीर जब लिखी जाती है, तकदीर में हमारे हक में जो इम्तिहान, वो शुक्र का इम्तिहान, वो सब्र का इम्तिहान हो, जो लिख दिया गया है, इस दुनिया में उस इम्तिहान से हमें गुजरना जरूर है। और याद रहे कि दोनों ही इम्तिहान एक मोमिन को अल्लाह की नजरों में कामयाब बनाते हैं, मकबूल बनाते हैं, या तो वो शुक्र गुजारी करके बंदे शाकिर बनता है, अल्लाह का महबूब बनता है, या सब्र करके बंदे साबिर बनता है और अल्लाह तबारक व तआला का महबूब बंदा बनता है। और बहुत सारे तो ऐसे हैं हम में से कि जिनकी जिंदगी में बैक वक्त ये दोनों इम्तिहान चल रहे हैं। हमें से बहुत सारे ऐसे हैं जो बैक वक्त जिंदगी में इन दोनों इम्तिहानात से गुजारे जा रहे हैं। इम्तिहान शुक्र से भी हम गुजर रहे हैं, इम्तिहान सब्र से भी हम गुजर रहे हैं। अल्लाह हमारे जज्बे शुक्र गुजारी का भी इम्तिहान ले रहा है, अल्लाह हमारे जज्बे सब्र का भी इम्तिहान ले रहा है। इंसानों की अक्सरियत ऐसी है कि जिनकी जिंदगी में बैक वक्त ये दोनों इम्तिहान चल रहे हैं। जैद है, अल्लाह ने सेहत दे रखी है, तंदुरुस्ती दे रखी है, आफियत दे रखी है, पूरी फैमिली सेहतमंद है, मगर गुर्बत है, नादारी है, फकर फाका है, मेहनत करता है, आमदनी नहीं होती है, कमाई नहीं होती है। सेहत के एतबार से ये फैमिली और जैद इम्तिहान शुक्र से गुजारे जा रहे हैं, और माली एतबार से ये इम्तिहान सब्र से गुजारे जा रहे हैं। और वही कोई बकर है, खूब अल्लाह ने दौलत दे रखी है, माल दे रखा है, बंगले दे रखे हैं, गाड़ियां दे रखी हैं, पर बीमार है, अमराज है, उलझने हैं, फैमिली मेंबर्स बीमार हैं, तो ये सेहत के मामले में इम्तिहान सब्र से गुजारा जा रहा है और माल के मामले में इम्तिहान शुक्र से गुजारा जा रहा है।
तो जैसे हमने कहा कि इंसानों की अक्सरियत और मेजॉरिटी ऐसों की है कि जिनकी जिंदगी में अल्लाह रब्बुल इज्जत बैक वक्त ये दोनों इम्तिहान ले रहा है, और बंदे मोमिन है कि दोनों इम्तिहानात में कामयाब होता है, नेमतों में वो शाकिर बन के कामयाब होता है, मुसीबतों और हादिसात में वो साबिर बन के कामयाब होता है। और अल्लाह रब्बुल इज्जत का कानून ये हमेशा से रहा, सबके साथ रहा, और तो और अंबिया व रसूल पैगंबरों के साथ भी रहा। अल्लाह ने अपने पैगंबरों में से कुछ का सिलेक्शन इम्तिहान सब्र के लिए कर लिया और कुछ का सिलेक्शन अल्लाह ने अपने पैगंबरों में से इम्तिहान शुक्र के लिए कर लिया। एक तरफ हमें हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम की शख्सियत नजर आती है, अय्यूब अलैहिस्सलाम की हस्ती नजर आती है जिन्हें अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बड़े इम्तिहान से गुजारा, बड़े आजमाइश से गुजारा, बड़ी महरूमियां इनके हक में आई। सूरतुल अंबिया में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनकी दुआ और उनकी मुनाजात नकल की, व अय्यूब इज़ नादा रब्बहु अन्नी मस्सनी अद्दुर व अंत अरहमुर राहिमीन। लोगो अय्यूब को याद करो जब उन्होंने अपने रब को पुकारा, अपने रब को निदा दी और अपने रब से सरगोशी करते हुए कहा, इन्नी मस्सनी अज़ुर, परवरदिगारा तकलीफ लाहिक हुई है, परेशानी लाहिक है, व अंत अरहमुर राहिमीन, और अभी भी मेरा ईमान यह है कि तो अरहमुर राहिमीन है। देखिए मुफस्सिरीन लिखते हैं अय्यूब अलैहिस्सलाम की आजमाइश इस हैसियत से थी, अल्लाह ने पहले तो उन्हें खूब नवाजा था, दौलत से नवाजा था, माल से नवाजा था, सेहत से नवाजा था, तंदुरुस्ती से नवाजा था, अहलो अयाल से नवाजा था, और जब अल्लाह को इनकी आजमाइश मकसूद हुई, एक एक करके नेमतें छीनती गईं, माल खत्म हो गया, गुर्बत के अंधेरे साए इनके घर में छा गए, औलाद सब वफात पा गई, और उसके बाद सेहत छिन गई, ऐसे बीमार हुए कि बाज रिवायतें कहती हैं कि सारा का सारा बदन अय्यूब अलैहिस्सलाम का जख्मों से चूर, सर से पैर तक उनके जिस्म में, उनके बदन में जख्म ही जख्म, दुख पर दुख है। यहाँ एक तरफ गुर्बत है, एक तरफ घर में बच्चों के हादिसात हैं, इंतकाल हो रहा है, वफयात हो रही है, और उस पर ये कि बीमारी और मर्ज ऐसा कि जिस्म सारा का सारा जख्मों से चूर, और वो भी इस आजमाइश में चंद अय्याम नहीं, चंद हफ्ते नहीं, चंद महीने नहीं, पूरे 18 साल अय्यूब अलैहिस्सलाम इस इम्तिहान से गुजारे जाते हैं। और सुभान अल्लाह इस इम्तिहान जो इस देखो इंसान शुरू से ही अगर गरीब रहे तो गुर्बत उसके लिए उतना बड़ा मसला नहीं, शुरू से ही अगर बीमार रहे बीमारी इसके लिए उतने बड़ा मसला नहीं, शुरू से ही औलाद से महरूम रहे औलाद से महरूमी उसके लिए उतना बड़ा मसला नहीं। पहले इंसान मालदार रहे फिर माल छिन जाए, पहले इंसान सेहतमंद रहे फिर सेहत छिन जाए, पहले इंसान को अहलोयाल मिले फिर अहलोयाल खत्म हो जाए, ये आजमाइश ये इम्तिहान बहुत बड़ा होता है। पाने के बाद महरूम होना और पाने के बाद खो लेना, इसी इम्तिहान से अय्यूब अलैहिस्सलाम गुजारे गए, और 18 साल मर्ज और बीमारी की मशक्कतों को, अजियतों को झीला और बर्दाश्त किया, और 18 साल बाद अल्लाह से ये दुआ करते हैं, वअय्यूब इज़ नादा रब्बहु अन्नी मस्सनी अद्दुर व अंत अरहमुर राहिमीन, के परवरदिगारा मुझे तकलीफ लाहिक हुई है, व अरहमुर राहिमीन, 18 साल की तकलीफों को बर्दाश्त करके भी कहते हैं अभी भी मेरा ईमान यही है कि तो अरहमुर राहिमीन है। कहां है वो लोग जो चंद दिनों की तकलीफ, चंद हफ्तों की तकलीफ, चंद महीनों की तकलीफ पे रब्बुल आलमीन से शिकवे करने लगते हैं, शिकायतें करने लगते हैं, तकदीर के फैसलों पे एतराज करने लगते हैं, तबसरे करने लगते हैं, तनकीदें करने लगते हैं, 18 साल की अजियत को छील कर कह रहे मेरा ईमान और पुख्ता हो गया कि तू अरहमुर राहिमीन है। और अहले इल्म ने यहाँ एक और नुक्ता यह भी जिक्र किया, दुआ का तर्जुमा आपने सुना, दुआ के तर्जमे में कहीं वो ये नहीं कह रहे अल्लाह मुझे शिफा दे दे, ये नहीं कहा इन्नी मस्सनी अद्दुर फश्फीनी, मुझे तकलीफ लाइक हुए शिफा दे दे। देखो वो शिफा मांग रहे हैं जरूर,
दबे अल्फाज में मांग रहे हैं, लेकिन सराहत के साथ शिफा दे दे नहीं कह रहे, वो अर्ज हाल अल्लाह के सामने कर रहे हैं, अपना मुद्दा अल्लाह के सामने रख रहे हैं, अल्लाह से मुनाजात कर रहे हैं कि परवरदिगारा तकलीफों में घिरा हुआ हूं, मशक्कतों में घिरा हुआ हूं, वो अंत अरहमुर रहीम, फशफिनी नहीं का, शिफा दे नहीं का। उससे क्या माने पैदा हुए जानते हैं, वो गोया एक तरह से शिफा दबे अल्फाज में मांग भी रहे हैं, लेकिन फशफिनी कहकर साथ ही अल्लाह से ये इकरार भी कर रहे हैं कि परवरदिगारा मैं शिफा मांग रहा हूं जरूर, लेकिन अगर तेरी मर्जी ये है कि जिंदगी भर इसी तकलीफ में रहूं तो उसके लिए भी तैयार। इसीलिए रब्बुल आलमीन ने सातवें आसमान से उनके हक में गवाही दी, कहा इन्ना वजदनाहु साबिरा, इन्ना वजदनाहु साबिरा, हमने वाकई अय्यूब को बड़ा सब्र करने वाला बंदा पाया, निअमल अब्द, क्या ही अच्छा बंदा था वो हमारा। कौन कह रहा है? रब्बुल आलमीन कह रहा है, अपने आखिरी कलाम में फरमा रहा है, इतना बड़ा सर्टिफिकेट रब्बुल आलमीन उन्हें दे रहा है, इतना वजदना वो साबिरा, हमने आजमाया और खूब आजमाया, और वाकई हमने अय्यूब को के सब्र का हौसला पाया, और अय्यूब को हमने बड़ा सब्र करने वाला बंदा पाया, और नेमल अब, ऐसा सब्र करने वाले बंदे बड़े अच्छे बड़े प्यारे बंदे होते हैं। एक तरफ देखिए अल्लाह ने हजरत अय्यूब जैसी हस्तियों का इंतखाब इम्तिहान सब्र के लिए किया, तो वहीं आप देखेंगे हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम है, अल्लाह ने उनका सिलेक्शन इम्तिहान शुक्र के लिए किया। अय्यूब अलैहिस्सलाम के मुकद्दर में महरूमियां थी, सुलेमान अलैहिस्सलाम को इतना नवाजा गया कि उनके बाद उस कदर किसी और को नवाजा नहीं गया, वैसे इख्तियारात, वैसा इख्तदार, वैसी ममलकत, वैसी शानो शौकत किसी और को नहीं दी गई। रब्बी हबली मुल्क ला यंबगी ली अहद मिन बादी, उन्होंने दुआ की थी, कहा परवरदिगारा ऐसी सल्तनत अता फरमा, ऐसी बादशाहत अता फरमा जो मेरे बाद किसी के शायन शान ना हो, किसी के बस में ना हो। एक मर्तबे प्यारे नबी नमाज पढ़ रहे थे, नमाज में आप आगे बढ़े पीछे हटे, सहाबा ने नमाज के बाद कहा अल्लाह के नबी नमाज में आपने गैर मामूली हरकत की, आज आगे बढ़े जैसे कि किसी को पकड़ना चाह रहे थे फिर पीछे हट गए। कहा असल में ये है कि नमाज पढ़ रहा था, एक इफरीत जिन नमाज में आके खलल डालने लगा, आगे बढ़ा, आगे बढ़ के पकड़ लिया मैं उसको, और सोचा कि मस्जिद नबवी के सुतून से बांध दूं, पर मेरे भाई सुलेमान की दुआ मुझे याद आ गई कि उन्होंने दुआ की थी परवरदिगारा ऐसी सल्तनत, ऐसी बादशाहत, ऐसा इख्तदार और ऐसा इख्तियार अता फरमा जो मेरे बाद किसी के बस में ना हो। कहा अगर मेरे भाई सुलेमान की दुआ ना होती, इस जिन को मस्जिद नबवी के सुतून से बांध दिया होता और मदीने के बच्चे इससे खेल रहे होते। क्यों? अय्यूब सुलेमान अलैहिस्सलाम को रब्बुल आलमीन ने बहुत नवाजा। किन किन चीजों से नवाजा? जिन्नात के कबीले के कबीले इनके मातहत कर दिए गए, जिन्नात के कबीले इनके मातहत कर दिए गए, इनके इशारों पे सारे काम करते थे, जो जो काम يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات, इन जिन्नात के जरिए से हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम बड़े बड़े महल बनाते थे, आलीशान बंगले तामीर करते थे, बड़ी बड़ी देंगे बनाते थे, और उनके लिए ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك, सुलेमान अलैहिस्सलाम के हुक्म से समंदर में जिन्नात गोते लगाकर हीरे जवाहरात समंदर से निकाल ला देते सुलेमान अलैहिस्सलाम को, और उलूम व फुनून की नेमत से यूं नवाजा था सुलेमान अलैहिस्सलाम को कि दाऊद अलैहिस्सलाम के लिए अगर लोहा नरम कर दिया गया था तो सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए तांबे का चश्मा बहा दिया गया था। अल्लाह ने कहा वअसलना लहु अइनल क़त्र, वअसलना लहु अइनल क़त्र, परिंदों की बोलियां सुन लेते थे, परिंदों की बोलियां समझ लिया करते थे,
और इन नेमतों को पाकर सरापा शुक्रगुजारी देखिए, क्या आजिजी है, क्या इंकसारी है, मुझे कुछ मिल जाता है, मेरे पास कोई ऐसी चीज आ जाती है जो दूसरों के पास नहीं, मैं कितना इतराने लगता हूं, कितना तकब्बुर करने लगता हूं, और जिनके पास ये चीज नहीं है उन्हें कितनी हिकारत की नजरों से देखता हूं, यही मेरा और आपका किरदार है। लेकिन ये अंबिया है, ये रसूल है, नेमतों को पाकर, कैसी नेमतें, अल्लाह अकबर, इनके दरबार में ऐसी सलाहियतें थी, सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार में ऐसे अफराद थे, ऐसी सलाहियतें थी, मलिकाए सबा बल्कीस के तख्त को यमन से फलस्तीन हाजिर करने की जब बात आई और एक जिन ने कहा कि आपकी ये जो मजलिस है जो 3 से 4 घंटों पर मुश्तमिल हुआ करती थी, मसलन जहां वो कजा फैसलों के लिए बैठा करते थे, एक जिन ने जब ये कहा कि मैं इस तख्त को यमन से फलस्तीन तो आपकी इस मजलिस के खत्म होने से पहले हाजिर कर दूंगा, तो एक दूसरे ने कहा सुलेमान अलैहिस्सलाम से कि आपका हुक्म हो पलक झपकने की देर में हाजिर कर दूंगा, और उसने पलक झपकने की देर में हाजिर कर डाला। कितनी मसावत है जानते हैं, फलस्तीन से यमन जहां मलिक सबा रहती थी 1500 मील की मसाफत, जाना 1500 और वापसी 1500, 3000 मील की मसाफत से मलिक सबा का तख्त उसने पलक झपकना, जिसमें 1 सेकंड में नहीं लगता है, पलक झपकने की देर में हाजिर कर डाला। इतनी अजीम नेमतों से अल्लाह ने उन्हें नवाजा, और शुक्रगुजारी कैसी, दूर दूर तक कहीं अनानियत गुरूर तकब्बुर बिल्कुल नहीं, सरापा शुक्रगुजारी। देखिए पहले अल्लाह की हम्द व सना करते हैं, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी फ़ज़्ज़लना अला कसीरिन मिन इबादिहिल मुमिनीन, तमाम तारीफ में उस अल्लाह के लिए है जिसने अपने बंदों में से बहुत सारे बंदों पर हमें फजीलत अता की है। और सरापा शुक्रगुजार होकर दुआ करते हुए कहते हैं, रब्बी औज़िअनी अन अशकुरा निअमतका अल्लती अनअमता अलैया व अला वालिदै व अन अअमला सालिहन तरदा व अदखिलनी बिरहमतिका फी इबादिकस सालिहीन। कहा कि परवरदिगारा मुझे तौफीक दे दे कि वो नेमतें जिनका इनाम तूने मुझ पर किया और वो नेमतें जिनका इनाम तूने मुझसे पहले मेरे मां-बाप पे किया। दाऊद अलैहिस्सलाम को भी वैसे ही नवाजा गया था, वो नबी भी थे, वो खलीफा भी थे, वो नबी भी थे, वक्त के हुक्मरान और बादशाह भी थे, तो सुलेमान अलैहिस्सलाम उन्हीं के बेटे थे। कहा कि परवरदिगारा तौफीक दे दे कि जो नेमतें तूने मुझे दी और मुझसे पहले मेरे वालिदैन को अता की, उन तमाम नेमतों की मैं शुक्रगुजारी कर सकूं, और कहा ऐसा अमल कर सकूं जिस अमल से तू राजी हो जाए, तू खुश हो जाए। वादखिलनी बिरहमतिका फी इबादिकस सालिहीन, और महज अपने फजल व करम से, अपनी रहमत से मुझे अपने नेक और साले बंदों में शामिल फरमाना। ये दुआ ऐसा नहीं कि सिर्फ सुलेमान अलैहिस्सलाम पढ़े और उन्हीं की दुआ थी, बल्कि हर मोमिन को ये दुआ याद रहनी चाहिए, और अल्लाह से मांगने के लिए जब भी हमारा दस्ते दुआ उठे ये दुआ जरूर करनी चाहिए। इसलिए कि हम भी गर्चे बहुत सारी महरूमियां जिंदगी में रहेंगी, लेकिन अगर मोमिनाना नुक्ते नजर से जायजा लेंगे इन महरूमियों के बावजूद जिंदगी में बहुत सारी नेमतें मिली हुई हैं, और इतनी मिली हुई हैं कि उन नेमतों का हम शुक्र कमा हक़्क़हु अदा नहीं कर सकते। आप और तो और नबी अरबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को देखिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी जिंदगी में, वो मक्के की जिंदगी हो या वो मदीने की जिंदगी हो, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखिए सब्र आजमा हालात से गुजरे। मक्के में 13 साल मुशरिकीन सताते रहे, हिजरत करके आप मदीना आए, वहां एक दुश्मन था, मदीने में 2 दुश्मन, एक तरफ मुनाफिकीन की मक्कारियां और साजिशें और दूसरी तरफ यहूदियों की अय्यारियां, उनकी शरारतें। प्यारे नबी की जिंदगी मक्के में भी मदीने में भी कदम कदम पर आजमाइशों से गुजर रही है, मशक्कतों से गुजर रही है, पर सब्र ऐसा कि मुसीबतों में गुजर कर भी प्यारे नबी हमेशा बंदे शाकिर बने रहे,
बंदे शाकिर बने रहे जब सहाबा ने आपसे ये पूछा कि ऐ अल्लाह के नबी, अगले पिछले सारे गुनाह आपके बख्श दिए गए, माफ कर दिए गए, और इस कदर इबादत करने की आखिर क्या जरूरत कि तहज्जुद इतनी लंबी और इतनी तवील पढ़ते हैं आप कि पांव मुबारक में वर्म आ जाता है। आपने कहा अफल अकुन अब्दन शकूरा, क्या मैं अल्लाह का शुक्रगुजार बंदा ना बनूं, क्या मैं अल्लाह तबारक व तआला की कमा पाऊं शुक्रगुजारी ना करूं। गुजर रहे हैं सब्र के हालात से और जबान पर कलिमाते शुक्र हैं, कलिमाते तशक्कुर हैं। ये बंदे मोमिन के सब्र का मेयार होता है कि जिन हालात में औरों से सब्र नहीं होता उन हालात में बंदे मोमिन बंदे शाकिर बनता है। इसीलिए प्यारे नबी ने कहा वलैस ज़ालिक लिअहदिन इल्ला लिलमुमिन, नेमतों को पाके शुक्रगुजारी करना, शाकिर बनना, मुसीबतों में घिर कर सब्र करना और साबिर बनना, ये सिर्फ मोमिन की शान है। जो काफिर है, जो मुशरिक है, जो बेदीन है, जो अल्लाह की तालीमात से दूर है, वो कहा के नेमतें पाता है तो नाशुक्री करता है, मुसीबतें आती हैं तो वो बेसब्री का मुजाहरा करता है। काफिर के पास वो हौसला नहीं होता, मुशरिक के पास वो हिम्मत नहीं होती कि जो उसे मुसीबतों के सामने सब्र की चट्टान बना के खड़ा कर दे और नेमतों में खुदा फरामोशी से बचा कर उसे बंदे शाकिर बनाए। काफिर के पास ये हौसला नहीं होता है। बंदे मोमिन जिन हालात में एक बेदीन और बेनमाजी और मुशरिक से सब्र भी नहीं होता, बंदे मोमिन वहां शाकिर बनता है। अल्लामा इब्ने कसीर और दूसरे मुफस्सरीन ने सलफ में से किसी के कौल नकल किया है, वो कहा करते थे कि जब भी मुझ पर कोई मुसीबत आती है, जब भी मुझ पर कोई मुसीबत आती है, चार बातों पर मैं अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र अदा करता हूं। कहा जब भी कोई मुसीबत आती है चार बातों पर मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूं मुसीबत में घिर कर। कहा कि पहली शुक्रगुजारी इसलिए करता हूं, मैं देख रहा हूं कि आई हुई मुसीबत का ताल्लुक मेरी दुनिया से है, मेरे दीन से नहीं। मेरा दीन तो महफूज है, मैं शिर्क तो नहीं किया, मेरा अकीदा तो लुटा नहीं, मैं बिदात में मुलव्वस नहीं हुआ, मैं सुन्नत पे कायम हूँ, मैं बेनमाजी नहीं हुआ, मैंने नमाज नहीं छोड़ी है, मैं बद अखलाक नहीं हुआ, अखलाक पे कायम हूँ, शुक्र है कि मेरा दीन महफूज है। मुसीबत आई है तो मेरी दुनिया पर आई है, बीमार हुआ हूँ, सेहत छिनी है, माल का नुकसान हुआ है, बिजनेस का नुकसान हुआ है, तिजारत का नुकसान हुआ है, कोई सड़क का हादसा हुआ है, मुसीबत का ताल्लुक मेरी दुनिया से मेरे दीन से नहीं, मैं इस बात पे अल्लाह का शुक्र अदा करता हूं। वो कहा दूसरी शुक्रगुजारी अल्लाह की मुसीबत में घिर के इसलिए करता हूं, मैं देखता हूं कि मुसीबत जिस शक्ल में आई है वो उससे बड़ी शक्ल में भी आ सकती थी, जिस शक्ल में आई है उससे उस मुसीबत की उससे बड़ी शक्लें भी पाई जाती हैं, तो मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूं कि परवरदिगारा तूने मुसीबत लाई तो छोटी मुसीबत लाई, शुक्र है तेरा, जबकि वो इससे बड़ी शक्ल में आ सकती थी। और कहा तीसरे मैं इस बात पे अल्लाह का शुक्र अदा करता हूं कि जब भी मुसीबत आती है तो उसकी तकदीर के फैसलों से राजी बराज बरजा रहकर अल्लाह मुझे इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजून पढ़ने की तौफीक देता है, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजून पढ़ने की तौफीक पर मैं अल्लाह की शुक्रगुजारी करता हूं। और चौथे कहा कि चौथे इस बात पे अल्लाह का शुक्र अदा करता हूं कि मुसीबत आई है तो अल्लाह ने इस मुसीबत पे मुझे सब्र करने की ताकत अता की है, सब्र का हौसला भी दे रखा। देखिए अगर मोमिन सोच इंसान ऐसे बना ले, मुस्बत सोच का हामिल बन जाए, तो बताओ कौन सा हादसा है, कौन सी मुसीबत है जो जिंदगी में हमें हरा सकती है और हमें शिकस्त दे सकती है। इसलिए मोहतरम भाइयों याद रखिए ये दो इम्तिहान, इम्तिहान शुक्र और इम्तिहान सब्र है, इन दोनों इम्तिहानात पहले जायजा लो कि कहां मैं इम्तिहान शुक्र से गुजर रहा हूं और कहां मैं इम्तिहान सब्र से गुजर रहा हूं, और शुक्रगुजारी करो उन नेमतों पर जो नेमतों की मिली हुई है। और अल्लाह तो फरमाता है वअमलु आला दाऊद शुक्रा, हजरत सुलेमान हजरत दाऊद जिन्हें नवाजा गया था उनसे मुखातब होकर अल्लाह ने कहा ऐ आले दाऊद शुक्रगुजारी के तौर पे अमल किए जाओ, अमल किए जाओ। वकलीन मिन इबादी यशकुर,
हाँ ये हकीकत है कि मेरे बंदों में नेमतों को पाकर मुझे याद रखने वाले और मेरी शुक्रगुजारी करने वाले बहुत थोड़े हैं। खुश नसीब है वो लोग, सआदतमंद है वो लोग जो अल्लाह के इन बंदों में शामिल हो जाएं, जिन्हें अल्लाह खुद ने कहा कि ये जमीन पर बहुत थोड़े हैं जो पाकर भी नेमतों में भी खुशियों में भी मुझे याद रखते हैं और मुझे कभी फरामोश नहीं करते। और नेमतों की ये शुक्रगुजारी हमारी नेमतों को तरक्की की राह पे लगाएगी, हमारी नेमतों की हिफाजत करेगी। बिशुक्री तदुमुन नियम, कहा कि शुक्रगुजारी से ही नेमतें दाइम कायम और बाकी रहती हैं और नाशुक्री नेमतों को खत्म करके रख देती है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर नमाज बाद हमें दुआ सिखाई है, आप ये दुआ पढ़ते थे, रब्बी आइनी अला जिक्रिक व शुक्रिक व हुस्न इबादतिक, कहा परवरदिगारा मेरी मदद फरमा, मेरी मदद फरमा तेरा अच्छा से अच्छा जिक्र करने के सिलसिले में, तेरी शुक्रगुजारी के सिलसिले में और तेरी बेहतर से बेहतर इबादत करने के सिलसिले में। अल्लाह की शुक्रगुजारी करने के लिए अल्लाह ही से मदद मांगनी है, अल्लाह का जिक्र करने के लिए अल्लाह ही से तौफीक मांगनी है और अल्लाह की इबादत करने के लिए अल्लाह ही से तालिबे तौफीक हम सबको होना है। दुआ है रब्बुल इज्जत से कि परवरदिगार आलम मुझ कहने वाले को भी और आप सभी सुनने वालों को भी जहां हम इम्तिहान शुक्र से गुजर रहे हैं वहां हमें बंदे शाकिर बनाए और जहां हम इम्तिहान सब्र से गुजर रहे हैं वहां हमें बंदे साबिर बनाए। अल्लाह हमें नाशुक्री से बचाए और बेसब्री के मज़ाहिर से अल्लाह हमें बचाए। अल्लाहुम्मा आमीन। बारकल्लाहु लना वलकुम फिल कुरान अलअज़ीम व नफ़अना व इय्याकुम बिमा फीह मिन आयात व ज़िक्र हकीम इन्नहु तआला जवादुन करीम मलिकुम बर्रुर रऊफुर रहीम रब्बुन हलीम।